हेलो दोस्तों, आप कैसे हो? सब ठीक होंगे उम्मीद है। आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल कश्यप बिजनेस किंग में। आज हम बताएंगे आपको कबूतरों के खांसी जुकाम नज़ले की मेडिसिन के बारे में, जो उसके लिए क्या करना चाहिए। जैसे कि पता है कि आज अब जो बरसात चल रही है, बरसात में आमतौर में कबूतरों में खांसी जुकाम देखने को मिलता है। इसके लिए आपको दोस्तों जो मेडिसिन लानी है वो हम आपको दिखा देते हैं। यह है वो मेडिसिन, टेट्रासाइक्लिन के नाम से आती है। ये जानवरों के लिए बनी हुई है, स्पेशल इसमें पक्षी व जानवरों के लिए है। इसे किस तरीके से देना है वो हम आपको बताते हैं। ये टेट्रासाइक्लिन जानवरों के अस्पताल में कहीं भी मिल जाएगी, जहाँ जानवरों की मेडिकल स्टोर हो। तो उसके लिए आपको इसे देना कैसा है वो बता देते हैं। इसका फोटो मैं स्क्रीन के ऊपर शो कर दूंगा, वहाँ से दे सकते हैं आप स्क्रीन शॉट या वीडियो सेव कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए चाहिए हमें 1 लीटर पानी टब में। अगर आपके पास 20 से 25 कबूतर हैं, इसे देना कैसे है हम आपको बताते हैं। लगभग 1 चम्मच टेट्रासाइक्लिन ले लेनी है। एक चम्मच टेट्रासाइक्लिन लेने के बाद 1 लीटर पानी में घोल लेनी है। अगर आपके पास 20 से 25 कबूतर है, पानी में अच्छे से मिला देना है दोस्तों, क्योंकि ये एक वाटर सोल्यूशन होता है। ये पानी में ही दिया जाता है पक्षियों को, जानवरों को। तो इसके अच्छे से मिलने के बाद इसे छोड़ देना है ताकि कबूतर पी ले। दोस्तों देखिए कबूतर अच्छे से पानी पी रहे हैं। अगर आपको कोई कबूतर पानी नहीं पीता है या ज़्यादा बीमार हो रहा हो तो उसे आप सिरिंज या ड्रॉपर की मदद से पानी दे सकते हैं। अगर दोस्तों आपका कोई कबूतर ज़्यादा बीमार हो रहा हो, जुकाम नज़ला हो रहा हो, तो उसे अलग से दे सकते हैं। किस तरीके से देना है वो हम आपको बताते हैं। टेट्रासाइक्लिन का पाउडर लेना है, इसी बर्तन में निकाल लेना है। निकालने के बाद दोस्तों लगभग 1 चुटकी के बराबर भरना है और कबूतर का मुंह फैला के उसके मुंह में डाल देना है। डायरेक्ट डाल देना है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करें।